अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल ZM व्लॉग्स। काफ़ी लोग डिमांड कर रहे थे कि बेनेली TNT 600i की साउंड नहीं सुनाई आपने इसके रिव्यू वाली वीडियो में, पर उस साउंड जो है उस वीडियो के एंड पर था, लेकिन क्योंकि शायद सारे लोग एंड तक नहीं देखते तो कोई बात नहीं, आज मैं आपको इस बाइक का जो है वो साउंड सुना दूंगा। तो चलें एक शॉर्ट वीडियो बनाते हैं और बाइक का साउंड आपको सुनाते हैं। ये साउंड मैं आपको इसलिए भी सुनाने जा रहा हूँ क्योंकि अभी इस पर स्टॉक एग्जॉस्ट इंस्टॉल है, तो स्टॉक एग्जॉस्ट कैसा साउंड करते हैं वो इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद मैं प्लान कर रहा हूँ कि मैं इसके एग्जॉस्ट जो हैं वो मैं चेंज करने का प्लान कर रहा हूँ। तो जब वो चेंज करेंगे तो आफ्टर चेंज जो साउंड आएगा वो और स्टॉक, उन दोनों का एक हमें क्लियर कंपैरिजन भी मिल जाएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो में और सुनाता हूँ आपको इसका साउंड। और ये रहा इसका साउंड। तो गाइज़ ये था इस बाइक का साउंड, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अब इस बाइक के एग्जॉस्ट जब फ्यूचर में मैं इंशाल्लाह ताला बहुत जल्दी चेंज कर लूँगा तो आपको स्टॉक एग्जॉस्ट और आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट जो है उसका डिफरेंस भी पता चल जाएगा। थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूँ कि मैंने किस किस्म का एग्जॉस्ट जो है मैं प्लान कर रहा हूँ। मैं इसके जो मेन एग्जॉस्ट हैं वो यहाँ से रिमूव करके तो इसका साइड पे मैं माउंट करने का मैंने प्लान किया हुआ है। तो जब वो एग्जॉस्ट और उसका जो पाइप है वो मुझे रिसीव तो हो गया है, लेकिन उससे पहले हम इसका एयर फ़िल्टर चेंज करेंगे। इसमें जो है हम एयर जो है हाई फ्लो एयर फ़िल्टर डालेंगे जो परफॉर्मेंस एयर फ़िल्टर भी कहलाता है। उसके बाद इसका एग्जॉस्ट चेंज करेंगे। तो इसके बाद आपके लिए जो वीडियो आएगी उसमें हम आपको बताएंगे कि इस बाइक में जो एयर फ़िल्टर है वो कैसे चेंज किया जाता है, या उसको क्लीन करना हो तो उसको असेस कैसे किया जाए, और उसके बाद इसके एग्जॉस्ट चेंज की वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, चैनल बहुत नया है, आपके प्यार की ज़रूरत है। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और आपके लिए फ्यूचर में इस किस्म की वीडियोज़ लेकर आते रहें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।